हेलो मिस्टर लोकेश, प्लीज पिक अप द कॉल। लोकेश जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। आपकी फोन की रिंग बज रही है मिस्टर लोकेश। जल्दी से कॉल उठाइए, नहीं तो कॉल कट जाएगी। आपके चाहने वाला का कॉल आया है लोकेश जी। आप किस काम में व्यस्त हैं लोकेश जी? कोई आपको तहे दिल से याद किया है। हेलो मिस्टर लोकेश, प्लीज पिक अप द कॉल। आप किस काम में व्यस्त हैं लोकेश जी? कोई आपको तहे दिल से याद किया है। कृपया अपना कॉल उठाइए मिस्टर लोकेश, प्लीज पिक अप द कॉल।